हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल रविंद्र चौहान। तो आज फिर से मैं आपके लिए ब्लॉग बना रहा हूं दोस्तों। तो यहाँ पे आज मैं यहाँ बघेरी में आया हूं। तो कहाँ यहाँ बहुत बुरा हाल है, मंदी का दौर चला हुआ है, गाड़ियाँ भर नहीं रही हैं। यहाँ पे बहुत बुरा हाल है, गाड़ियाँ खड़ी हैं, ट्रक ही ट्रक चारों तरफ आपको दिखाई दे रहे हैं दोस्तों। तो क्या बोले यार, मैं तो आज बहुत ही ऐसे क्या बोलते परेशान हो चुका हूँ, दुखी हो चुका हूँ। घर से आए हुए मुझे अब अभी 3-4 दिन हो गए हैं, लेकिन मेरा दिल नहीं लग रहा। यहाँ पे गाड़ी पे मुझे अपनी क्या बोलते हैं बूढ़ी सुंडी की याद आ रही है बहुत ज़्यादा। तो गाइस क्या बोले यार, आपको आगे से आगे दिखाता रहूँगा, मेरे वीडियो को देखते रहें। और ये देखिए अपने गाड़ियाँ, अपने ट्रक यूनियन में ये खड़ी है। ये सबसे बड़ी एशिया की ट्रक यूनियन है हमारे नालागढ़ में। और यहाँ पे इतना काम होता था किसी टाइम में। तो क्या बोले यार दोस्तों, अभी इतना मंदा पड़ा है, कंपनियों में काम ठप हो गया जब से कोरोना काल आया तब से। तो दोस्तों इधर हमारे ट्रकों की कतारें लगी हुई हैं, खड़ी हैं यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा। चारों तरफ आपको ट्रक ही ट्रक दिखाई देंगे। यहाँ पे अल्ट्रा ट्रैक सीमेंट कंपनी है। तो आज मुझे 2 दिन से कोई भी काम नहीं मिला है, गाड़ी नहीं रोड नहीं मिला है। तो दोस्तों क्या बोलें यार, अब देखते हैं कुछ टाइम में अभी निकलूँगा। 1 बजे डिमांड होगी यहाँ पे यूनियन में, उसमें देखूँगा कहीं का माल मिले तो। लेकिन मैं तो ऐसे ही घूम रहा हूँ, मैं थोड़ी तबीयत भी नहीं ठीक है, थोड़ा फीवर हुआ है मुझे। तो गाइस क्या रविंद्र चौहान के नाम से है भाई, रविंद्र चौहान, रविंद्र चौहान। तो गाइस ये मुझे भाई पूछ रहे हैं कि आपका चैनल का नाम क्या है। तो नाम क्या है चैनल का, तो मैंने बोला कि भाई रविंद्र चौहान के नाम से चैनल है अपना, तो सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों। जो दीना बोलने वाला तो भाई साहब इनके घर में कहीं फंक्शन है कोई, जैसे हम ना हमारे हिमाचल में नवाड़ा देते हैं शिव शंकर भोलेनाथ को। तो भाई साहब की सिस्टम के है वो, और उन्होंने जाना कि मम्मी को भाई क्या हाल है, और ठीक ठाक बहुत बढ़िया। आज पता चल गया आपको रविंद्र कौन है कौन नहीं है। लग गया पता। आपने क्या सोचा कि रविंद्र सरदार है, आपको क्या लगा बड़े बाल रखे, बड़े बाल रखे। फिर आपने मेरे को कैसे पहचाना कि ये तेरे को पहचाना मैंने तेरे इससे जो मेरा रखा हुआ था। इस बंदे मेरे को बहुत बात पूछते हैं कि भाई तो आप ये क्यों, जिनको पता नहीं है, जिनको नहीं पता वो पूछेंगे आज क्या है क्या नहीं है। जैसे वो उस दिन बोल रहा था वहाँ एक सब्जियों का ले लिया, वो जुगाड़ ले लिया दाल में। तो मैंने बोला था ये सब्जियों का जुगाड़ नहीं है, तेरे उसके बारे में पूरी नॉलेज नहीं है आपको। तो वो ऐसे ही बोलेगा जिसको नहीं नॉलेज है। तो हाँ, तो हर बंदा मेरे को ऐसे ही पूछता रहता है गाइस। तो क्या बोलते हैं कि रविंद्र भाई आपने ये सिर के ऊपर लाल पटका क्यों बांध के रखा है। तो ये मेरा पटका नहीं है भाइयों, ये मैंने शौक से नहीं बांधा है, ये मेरे बंधवाया गया है और ये मुझे गॉड गिफ्ट मिली है। तो ऐसे हर आदमी नहीं बांधता इसको गाइस। तो ऐसे क्या बोले यार, अभी काम कार तो स्थायी ठप पड़ा है। तो क्या बोलते बद्दी बुद्दी में क्या कंडीशन है, आ रहे हैं बार बुर के नंबर कहीं के नहीं आ रहे। यहाँ पे बहुत बुरा हाल है यार, हमारी कंडीशन है यहाँ पे, गाड़ी तो भर नहीं रही है। तो मैं सोच रहा हूँ आज देखता हूँ कहीं भी नंबर कोई छोटा मोटा आ जाए लगा के, तो बद्दी से देखता हूँ कहीं निकलने का लंबे टूर के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे तो काम नालागढ़ में बहुत ही काम खराब है। जैसे तो बोलते हैं कि एशिया की सबसे बड़ी ट्रक यूनियन नालागढ़ में है। तो इतना काम है, HP 12 दिखाई देता है हर जगह पर। आज के टाइम में वो टाइम नहीं रहा कि रोडों में HP 12 नंबर के बड़े ट्रक जो जाते थे बाहर ऑल इंडिया में घूमते थे, जैसे मान लो बेंगलोर, चेन्नई, मुंबई, यहाँ भी जाते हैं कोचीन वगैरह। तो अब वो कंडीशन नहीं है यहाँ पे। अब तो लोकल जैसे मान लो जोधपुर और यहाँ पे आस पास का ही माल मिलता है गाड़ियों को, चंडीगढ़ वगैरह। तो अभी जैसे 10 टक्की गाड़ी का तो काम ही बहुत मंदा पड़ा हुआ है, ठप पड़ा है गाइस। तो अभी मैं सोच रहा हूँ कि देखता कुछ टाइम में यहाँ से ना जो ले वाली की टैंकी चलती है ना वाला से, उन पे बात बना रहा हूँ कि टैंक डीजल वाला टैंक चलाने की सोच रहा हूँ मैं भी। तो यहाँ पे आपको पता काम होगा, पैसा बनना चाहिए यार, कोई मरने वाली बात हो गई कि नहीं यार। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि मैं अब वहाँ चले जाऊँ। तो उस टाइम में देखते हैं, ये अपने बड़े भाई पवन भाई बैठे हुए यहाँ पे मेरे साथ। ये इनकी पुराने मॉडल की गाड़ी है, मैं ये पहले टाइम में कभी देखी हुई थी, चलाई है, मैं सीखी है। तो
आज के टाइम में तो दोस्तों ये गाड़ी चलाना मेरे लिए बहुत ही हार्ड हुआ। ये हमारी गाड़ियाँ छोटी छोटी जो दूसरे अपना छोट है तो बड़ी, लेकिन उसका थोड़ा प्रोग्राम कुछ और सिस्टम का है, तो इसका बड़ा स्टीयरिंग बक्सा है, स्टीयरिंग बड़ा है, इसका हैंडल जो बहुत बड़ा है। तो अभी गाइस तो हम यहाँ से क्या बोले यार, आपको कितना टाइम लगता है यहाँ पे, हमारा 1-2 दिन का हुआ है। और आप आगे से आगे वीडियो को देखते चले दोस्तों। वीडियो में आपको और भी इंटरेस्टेड बातें आपको सुनाऊंगा और इंटरेस्टेड आगे लाइव दिखेंगे आपको, दिखता रहूँगा। क्या बोले यार, यहाँ का बहुत ही अच्छा व्यू है हमारे बघेरी का। तो ट्रकों की बस कतारें लगी हुई हैं, तो कंपनी माल दे नहीं रही है, खड़े हैं यार। तो क्या करना यार दोस्तों, अब ऐसा ही हमारा यहाँ का आज का ब्लॉग है। तो ठीक है, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में आपसे, और तब के लिए बाय बाय।